लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि स्लीप एपनिया क्या बीमारी होती है और खर्राटों से इसका क्या रिलेशन है। खर्राटे और स्लीप एपनिया में फर्क होता है। स्लीप एपनिया एक बीमारी है इसमें आदमी प्रॉपरली डीप स्लीप में नहीं जा पाता और अगले दिन वो स्लीपी रहता है। अगर आप स्लीप एपनिया से सफर कर रहे हैं तो आपको ब्लड प्रेशर रह सकता है, मेंटल फॉग हो सकता है और भी कई तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। स्नोरिंग किसी भी बंदे को थोड़ी बहुत हो सकती है। अगर उसकी स्लीप प्रॉपर है, अगले दिन स्लीपीनेस नहीं है तो वो स्लीप एपनिया नहीं है। स्नोरिंग बिल्कुल अलग चीज है और स्लीप एपनिया अलग चीज है। दोनों का ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग है। और जानकारी के लिए आप मेरे को फॉलो करें।